हेलो गाइस। तो कैसे हो आप? आज हम कफ की होम रेमेडी लेके आए हैं, जिसके एक ही बार से आपकी खांसी 50% कम हो जाएगी। चाहे वो बलगम वाली खांसी हो, चाहे वो ड्राई कफ हो। आपको ज़रूरत है बस अपने किचन की। आपको ज़रूरत नहीं है डॉक्टर के पास भागने की लॉकडाउन के दिनों में। आपको ज़रूरत नहीं है इधर उधर जाने की, क्योंकि आधी से ज़्यादा बीमारियों का इलाज हमारे घर पे हमारी रसोई में होता है। बस ज़रूरत होती है उनको ढूंढने की, क्योंकि हमें पहचान नहीं होती कि कौन सी औषध हमारे लिए किस काम में आएगी। तो आज हम शुरू करते हैं कफ की होम रेमेडी। इसके लिए हमें चाहिए होगा टर्मरिक। वीडियो को पूरा देखना गाइस। आपको आधा छोटा चम्मच टर्मरिक लेना है, उसको अपने गले में रख लेना है और उसको अपनी लार के साथ अंदर मिक्स होने देना है। आपको इसके बाद पानी नहीं पीना 1 घंटे तक। जैसे ही ये धीरे धीरे जाएगा आपके गले में, गले से जुड़ी बड़ी से बड़ी बीमारी को एक ही बार में ख़त्म कर देगा। टॉन्सिलाइटिस तक को ये एक ही बार में ख़त्म कर देता है। दूसरी रेमेडी पे आते हैं। इसके लिए आपको 3 चीज़ें चाहिए होगी। सबसे पहले वही हमारी सबसे बढ़िया औषध 100 बीमारियों को सही करने वाली टर्मरिक, हल्दी। आधा छोटा चम्मच आपको हल्दी चाहिए होगी। और दूसरे नंबर पे आपको चाहिए होगा अदरक। अदरक माने अदरक का रस, आधा छोटा चम्मच अदरक का रस। और तीसरे नंबर पे आपको चाहिए होगा हनी, शहद, चाहे कोई भी शहद हो। अदरक, हनी और टर्मरिक, इन तीनों को आपने मिक्स कर लेना है, एक पेस्ट बना लेनी है और इसको अपने गले में रख लेना है। इससे भी आपकी बड़ी से बड़ी बीमारी गले की एक ही बार में ख़त्म हो जाएगी। ये मेरी गारंटी है। एक बार ट्राई करके देखना गाइस, आपको मेडिसिन खाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आई होप आपको ये रेमेडी अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। आगे और भी बहुत सारी रेमेडीज़ लेके आऊँगा। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।